दोस्तों नमस्कार। दोस्तों कैसे हो आप लोग। तो दोस्तों आज का नज़ारा कुछ अलग होने वाला है। देखो, मुर्गी और बिल्ली एक साथ रहने वाली है। तो आप लोग देख सकते हो बिल्ली का जो खेल है, दोनों एक दूसरे को के साथ मस्ती कर रहे, आप लोग देख सकते हैं। तो चलो आगे का नज़ारा आपको दिखाते हैं और वीडियो में बने रहे। पूरा वीडियो देख के धन्यवाद। बढ़िया थे।